अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाईजान? ठीक है, उम्मीद करते हैं सब भाई खैर खैरियत से होंगे। तो आज फिर मैं नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ जी। तो रात को मेरे ख्याल से भाई ने कबूतर नहीं देखे मेरे। दो एक बच्चे ज़रा से ख़राब हुए हैं छोटे, याद उनको चौक नहीं मिली, कोई चक्कर है इस तरह का। तो अभी मैं आई तो कबूतर भी मैंने ही खोले हैं आज, ऊपर आके भी कबूतर सारे बंद थे। तो कल दाना मैं डाल तो गया था दोपहर को, शाम को मेरे ख्याल से भाई ने दाना नहीं डाला, उसने आगे नहीं देखा। खैर कबूतर ज़रा से ख़राब हुए हैं अभी, फिर चले आए। मैंने कहा भाइयों के साथ शेयर करते हैं, दाना डालने लगूँ मैं। अब दाना डाल दूँ उनको ज़रा। कबूतर ये देख लेना, आंखें डिम शिम हुई हुई हैं कबूतरों की सारों की, तो भूखे हैं याद हो या कुछ चक्कर है इस तरह का। मैं चले आए इनको दाना डाल दूँ, तो फिर भाइयों के साथ शेयर करते हैं। ये जी भाइयों, जोड़ों को मैंने दाना डाल दिया है। ये मेरे जोड़े हैं, देख सकते हैं आप। तो नीचे लकों को भी दाना डाला है, वैसे तो मैंने खा नहीं उस साइड में जाके। ये उड़ने वाले हैं जी मेरे जो से, जिनको मैंने परपट्टी दी हुई है, ये उनके लिए दाना है जी ये वाला। ये उनको डालता हूँ जाके अभी, ठीक है ना। ऊपर भी हैं नीचे भी हैं, बादियाँ नीचे है नारों पर। ये दाना उनको डालना है। जोड़ों को ज़रा फिलहाल बारह दाना डाल रहे हैं, ये नहीं डालना, बीच बीच में डाल देंगे वाला दाना। चले आए मैं मादी को, तो शील में मछली डाल रही है, उधर जाके दाना खाएंगे। ये मेरे भाइयों दाना डाल दिया, ऊपर वालों को भी डाल लिया, उड़ने वालों को भी। तो मैं अब जाऊँ नीचे, पानी लेके आता हूँ, ज़रा इनको डालूँ, ज़रा पानी शानी भी काढ़ा शाढ़ा डालूँगा। आज ज़रा मौसम ठीक नहीं है, तो मैं पानी लेके आता हूँ, तब तक आप कबूतरों का शौक़ करें भाई।
अजानें भी हो रही हैं भाईजान दूर दराज। अजानें शाने सुने आप भाईजान, अजान सुने, अजान का जवाब भी दें, उसके बाद फिर आप नमाज़ ही पढ़े भाई वो, ठीक है ना। सिर्फ अजान ही नहीं सुननी, नमाज ही पढ़नी। पानी में नीचे रखा, ठीक है ना। पानी ठंडा था, पानी गर्म नहीं था, तो मैं इसलिए पानी गर्म करने के लिए चूल्हे पर रखा हूँ। बस जैसे ही पानी गर्म होता है तो फिर ऊपर लेके आते हैं, तो उसमें डालते हैं काढ़ा वगैरह जो बनाया हुआ है, वो बना के डालना है इनको, ताकि कबूतर ज़रा से अंदर से गर्म हो। तो आप अजान सुने। ये जी मेरा माशाल्लाह जमशीरा जोड़ा, उसकी पट्टी है ये। एक मैंने छोड़ा अंदर भी, मैंने नहीं तो उसका शौक करा था, याद ही नहीं रहा, तो दाने के लिए छोड़ दी। ये माशाल्लाह पालने हैं ये भी, ये देख सकते हैं बच्चे। लेंथी बाजू देखें इनके माशाल्लाह, बगले देखें, बहुत ही ज़बरदस्त बच्चे हैं मेरे घर के। ये 52 नंबर बच्चे हैं जी जोड़े के। मेरे पास भी हैं, इस घर में भी हैं, दूसरी छत पे भी हैं। ये देखें जी 52 नंबर, बहुत अच्छे बच्चे हैं। तो इसको दाने के लिए छोड़ते हैं, दाना खाए। छोटा सा बच्चा, ये देखें माशाल्लाह, छोटा सा बच्चा, और ये देखें तो मीरी की तरह किस तरह उड़ रहे हैं ऊपर। छोटे छोटे बच्चे हैं मेरे। तो दूसरे जोड़ों को दाना, या उड़ने वाले हैं जो समाधियाँ नार, उनको दाना डालूँ और ख़त्म हो गए। बच्चे ख़राब हुए हैं जी यार, बड़ा अफसोस है। 2 बच्चे ख़राब हो गए हैं छोटे, ठंड खा गए हैं रात को। किधर माँ बाप ऊपर उनके ऊपर नहीं बैठे बच्चों पर, और चौक भी नहीं मिली उनको, तो ज़रा से ठंडे हुए हैं। मेरा दिल इनको ज़रा धूप में रखूँ। तो बहुत ही अच्छे बच्चे हैं मेरे मसल में। ये देखें भाइयों, कसूरी जोड़े के बच्चे हैं, दोनों ज़रा से 90 नंबर हैं। ये ठंड खाई हुई है इन्होंने। तो रात को किधर जोड़ा ऊपर नहीं बैठा, बच्चों पर मादी नहीं बैठी,
तो ज़रा ठंड खा गए। इनको भी थोड़ी दवाई दूंगा, साथ इनको थोड़ी सी देता हूँ फीड वगैरह भी घोल के देता हूँ ताकि ज़रा सी बेहतरी में आए ये, क्योंकि ज़रा से कमज़ोर हुए हैं। बाहर नहीं रखते हैं क्योंकि बाहर चील का होगा ज़रा डर होता है। तो जाके देखते हैं पानी भी गर्म हुआ नहीं हुआ, उसको वापस जगह पे ला रखते हैं। मैंने कहा भाइयों के साथ लेके बच्चे का भी शेयर करते हैं। ये देखेंगे, ये लका बच्चा ही मेरे पास पाल गया घर का। ओए क्या हो गया ना, क्या हो गया। ये देखेंगे, बहुत ही खूबसूरत बच्चा है लका। ये देखेंगे, ये भी पाल गया है, अभी पट्टिया है। तो इसको अंदर छोड़ते हैं ताकि दाना खा ले। ये भी बच्चे बड़े हो गए ना, बाहर आ गए, समझदार हो गए। मैं जैसा कि पानी रखा है गर्म करने के लिए, वो भी नीचे से लेके आऊँ तो डालूँ, देखूँ गर्म हो गया होगा। उसके बाद देखते हैं कौन सा जोड़ा बच्चे को दे रहा है, कौन सा नहीं दे रहा, और बच्चों को भी दाना खिलाएंगे। चले जी, मैं पानी लेके आ लूँ, आप शौक करें दूसरों को। ये जी मेरे भाइयों, पानी में ले आया हूँ, काढ़ा डालते हैं। ये जी भाइयों, काढ़ा भी डालूंगा और पैनाडोल का सिरप भी डालूंगा। तो ज़रा से ठंडे हुए हैं, इतना ही पड़ा हुआ डैम। देख रहे हैं, एक ढक्कन डाल दिया मैंने पैनाडोल का, बाकी मैं काढ़ा डालूंगा। ये देख सकते हैं जी, काढ़ा बनाया था ये तकरीबन आधा एक कप डाल दूँगा मैं। इसको अच्छी तरह ला लेते हैं और कबूतरों के साथ शेयर करते हैं इसको।
ये जी अल्लाह, आज की अपडेट जी, ये देख सकते हैं कबूतरों को दाना पानी डाल दिया है। माशाल्लाह से कबूतर चौक दे रहे हैं, ये देख सकते हैं अल्लाह के फजल से। वो जिसके बच्चे मैंने बोला ना नरम हुए थे, देखिए रात को उसने चौक नहीं दी ना। अभी माशाल्लाह दोनों बच्चे चौक ले रहे हैं। इसमें मैंने काढ़ा शाला डाल दिया था पानी में, साथ वो पैनाडोल भी डाल दी थी। तो इससे ये होगा कि अब ये चौक देंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से बेहतर हो जाएंगे बच्चे। जिन्होंने ठंड खाई हुई थी वो बेहतर हो जाएंगे। ये देख सकते हैं माशाल्लाह सब के सब चौक दे रहे हैं बच्चों को। अंदर जाके आपको शौक करवाता हूँ मैं। बहुत ही अच्छा फैंसी कबूतर किसी का बैठा हुआ है, शक पड़ रहा है मुझे लगा है ये। बहरहाल हल्का सा शौक करवाता हूँ। अगर तो इस पर साइड पे आया तो फिर तो उतर आएगा, नहीं तो मुश्किल है। अगर देख लिया उसने तो माशाल्लाह दोनों जोड़ों ने अंडे दे दिए, लगे जोड़ों ने। नहीं जी पल्ली साइड पे हट गया। ये देखें जी माशाल्लाह लगे जोड़े हैं, दोनों ने एक अंडा दिया है। ये देखें जी इसने भी दे दिया अंडा, इस जोड़ी ने भी अंडा दे दिया। तो फैंसी जोड़ा लाएगा, फैंसी जोड़े अंडे देने हैं। तो मैं अंदर जा रहा था जोड़ों के शौक करवा रहा था, जिन्होंने बच्चे से चौक ये ना जो बच्चों को पाल रहे हैं उनका शौक करवाते हैं भाइयों को। ये देख सकते हैं माशाल्लाह बेहतरीन जा रहे हैं, चौक दे रहे हैं। ये टेड़ियों का बच्चा छोटा रह गया, सेटिंग करता हूँ ज़रा सी, चेंजिंग करते हैं थोड़ी सी। ठीक है जी, बाकी तो अल्लाह के फजल से ठीक ही नज़र आ रहे हैं सब। तो टेडी का बच्चा किसके नीचे रखें, छोटा हो गया वो तो। और ऐसा कौन सा जोड़ा है जिसके बच्चे हैं छोटे। चलिए देखता हूँ मैं छोटे बच्चे किस जोड़े के, नज़र मारते हैं। तेरा कितना क्या बच्चा है चेक करा। ये तो बड़ा है माशाल्लाह, इसके नीचे भी नहीं रख सकता। और चीनों के नीचे रख सकता हूँ मैं। चीनों का ज़रा बच्चा बड़ा है और ये छोटा है, ऐसे ही करते हैं। ये टेढ़ी बच्चा है जी, ये देखिए छोटा सा है, ये बेचारा पमीरी सी रह गई है। ये चीनों का बच्चा उठा लेते हैं। चीनों का बच्चा ये जितना ही है, ये दो बच्चे जितने हो जाएंगे, एक टेढ़ियों का और एक चीने का। इनको रिंगें भी लगानी पड़ेंगी, निशानियाँ भी लगानी पड़ेंगी, क्योंकि तकरीबन सेम से नज़र आ रहे हैं, दोनों जैसे नज़र आ रहे हैं। तूत का और टेढ़ी चीनों का थोड़ा सा बड़ा है जी बच्चा। ओए क्या निशानी रखूं। चलें इनको बाद में रिंगे डाल लूँगा मैं, फ़िलहाल अभी पड़े नहीं। सब चीनों के नीचे मैंने रख दिया टेढ़ी जोड़ा, उसका बचा है ये। चले हैं बल्कि लाखे जोड़े के भी आना जी, मैं तेरे लाखों के नीचे चेंज कर देते। चीने जोड़े का पड़ा रे, लाखे के नीचे देखते हैं इसको। लाखे के बच्चे चेक करता हूँ, लाखे के कैसे हैं, दोनों बराबर हैं या बड़े छोटे हैं। हाँ लाखों के नीचे ला देते हैं यार। लाखों का एक बच्चा छोटा है ना, एक बड़ा है। ऐसा करते हैं लाखों के नीचे रखते हैं। ये जी चीनों का बच्चा वापस रख देते हैं चीनों के नीचे ही। ये टेढ़ी का बच्चा निकाल लेते हैं बीच में से।
टेडी का बच्चा नीचे छोड़ देते हैं हम। ये दोनों बराबर हो गए साइज के। चलें देखते हैं। बस अब दाना छाना डाल दिया, खा रहे हैं। अजानें भी हो रही हैं। हमारे घर के करीब जो मस्जिद है उसमें अजान होने लगी है। अजान शुरू हो गई है। ये जी भाई अजान ख़त्म हो गया जी। तो अजान हो रही थी इसलिए ज़रा खामोश हो गए थे हम। तो वीडियो भी बना ली हमने, आज की अपडेट भी देख लिया कबूतरों की। तो तकरीबन कबूतर बाकी सारे तो ठीक ही जा रहे हैं। जो बच्चे मैंने को बोले थे नरम जा रहे हैं। उनको ये है कि बस वो काढ़ा डाला है जो पानी मैंने, अब वो काढ़ा छड़ा माँ बाप ने उनको पिला दिया है। तो अल्लाह करेगा, उम्मीद करते हैं कि बेहतरी हो जाएगी अब। ठीक है ना। माशाल्लाह से काफ़ी जोड़ों ने अंडे भी दे दिए हैं, नए जोड़ों ने। तो बच्चे जिन्होंने निकाले थे वो माशाल्लाह बच्चे भी सही पाल रहे हैं। अभी मैंने टेडियों के बच्चे भी चेंज कर दिए। मैंने जो बोले हैं आपको, जो बड़ा बच्चा छोटे के नीचे रखा, छोटा बच्चा बड़े के नीचे रख दिया। चेंजिंग किया बच्चों की ज़रा सी। तो देखते हैं आप। अभी भी छोटे बच्चे को चोक नहीं मिल रही, रोला ही है ये। तो मसला बन गया ये। तो मेरा दिल है बड़ा बच्चा उठा लूँ ताकि छोटे बच्चे को चोक मिले। उसी बार आ जाओ पापा। ये जी छोटा बच्चा, मैं बड़ा बच्चा बाहर ले आया हूँ। अब देखते हैं छोटे बच्चे को नार चोक देगा या नहीं देगा। ये भी रोला ही है, ये भी टेंशन ही है मेरी। ये भाइयों चीज़ें देखनी पड़ती हैं छोटी छोटी, ये बड़ा मसला बन जाता है। चोक नहीं दे रहे आवा, हालांकि मेरा बहुत अच्छा पेड़ है ये टेडी। इसके बच्चे नसीब नहीं होते। अब जब नसीब हुए हैं तो आप ये पाएँ जरा बच्चे सही पाल नहीं रहा। एक छोटा रह गया, एक बड़ा रह गया। चले देखते हैं। इसी के साथ भाईजान हमें इजाज़त दें। वीडियो लंबी हो जाती है, फिर लेंथी हो जाती है। तो इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। तो फिर आपके साथ नई अपडेट शेयर करेंगे। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें।
तो अज़ान भी होगी, आ जाएँ ज़रा नमाज़ पढ़ें हम जाके, तो फिर इंशाल्लाह ताला मुलाकात होगी आपसे। अल्लाह हाफिज़।